आप अगर जगह को जानते हैं तो ये कर सकते हैं, आप मानेंगे लेकिन हम तुम्हारी आया हमारे बांधा बातें सुनते हैं, हमें बहुत ही अच्छा लगा था कि वो आए थे। लेकिन आप लोग ने एक चीज याद रखी होगी कि लगा के बेजुबान है उन्हें काट देते हैं। पर ऐसा नहीं किया गया है, ना तो ये रास्ते में आ रहे थे ना तो ये किसी को तकलीफ दे रहे थे। इससे किसी को दिक्कत कैसे हो सकती है? ये जो एक साइड में यहाँ पे तो पब्लिक के लिए भी यही बहुत रास्ते में भी नहीं आ रहे थे, इससे किसी को तकलीफ भी नहीं होगी, कोई तकलीफ नहीं हुई। अगर इसी तरह बचते पेड़ को हमारे क्या अच्छा बनाते हैं, पेड़ों से तो सुंदरता आती है हमारे शहर में। अब आप किसी पेड़ को काट के ना काटे ना किसी ने ये कहा था कि पेड़ काटना जरूरी है, पेड़ काटना बिल्कुल जरूरी नहीं। इन बेजुबानों पेड़ में मैं क्या हम इनको काट रहे हैं। तो हमारे बांधा के युवा नेताओं ने योजना चलाई थी बांधा जन जंगल पहाड़ बचाने के। हमारे बांधा के तापमान को देखते हुए तो बताया भी गया था और थी कि अब पेड़ नहीं काटेंगे तो फिर पेड़ों को भी काटेंगे। ये चीज हमारी जनरेशन के लिए बहुत खराब है। पेड़ों ने हमारा क्या यही करने को काट रहे हैं। पेड़ तो कहीं पेड़ की तो सुंदरता बढ़ाते हैं, पेड़ को काटना जरूरी है।